हेलो गाइस, वेलकम बैक टू जेके एसबी स्टडी सेंटर। हाई कोर्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख ने एक नोटिस इशू किए हैं 7 अक्टूबर 2024 को। एग्जामिनेशन होने जा रहा है टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर एंड जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर, और इसके एडमिट कार्ड्स भी इशू हुए हैं गाइस। आपने अगर एडमिट कार्ड अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं इसका, सो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है jkhighcourt.nic.in पे। वहाँ पे आपको लॉगिन करना है, फिर आप एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड कर सकते हैं। आइए वीडियो पूरा देखते हैं, नोटिफिकेशन पूरी पढ़ लेते हैं। सो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करना। सो गाइज, जो पोस्ट है सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर कश्मीर डिवीजन की हम बात करेंगे। पहले एडवर्टाइजमेंट नोटिस नंबर थी 2/2024 RGNG। डेट ऑफ एग्जामिनेशन रखा गया है 23 अक्टूबर 2024 को। शिफ्ट एंड टाइमिंग इसकी रखी जाएगी एडमिट कार्ड पर। एग्जामिनेशन सेंटर भी मेंशन होगा आपके एडमिट कार्ड पे। आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, आप वहाँ पे देख सकते हैं अपना अपना एग्जामिनेशन सेंटर। जो जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर पोस्ट है उसका डेट ऑफ एग्जामिनेशन रखा गया है 24 अक्टूबर 2024 को। सो ये कश्मीर डिवीजन की बात कर रहे थे हम। अब हम जम्मू डिवीजन का देखते हैं। जम्मू डिवीजन में सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर का रखा गया है डेट ऑफ एग्जामिनेशन 5 नवंबर 2024 को, और इसका भी मेंशन होगा एग्जामिनेशन सेंटर एडमिट कार्ड्स पे। जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर का रखा गया है एग्जामिनेशन डेट 6 नवंबर 2024 को। गाइज, आपको डाउनलोड करना है अपना एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे है jkhighcourt.nic.in पर। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही होगी एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में, आप यहाँ पे मेल आईडी दी गई है, आपको इस मेल आईडी पे मेल करनी है। सो वो आपको, और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ गाइस, जो जेके हाई कोर्ट में पोस्ट्स निकले थे वो पंप ऑपरेटर और गार्डनर के पोस्ट, उसका इंटरव्यू डेट अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ है गाइस। जब नोटिस इश्यू होगी उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा ज़रूर। सो गाइस, वीडियो को ज़रूर लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।